right? Then alternatively, if I'm saying any number between 1 to 3, 1 to 3, if you are putting the value, let 2, right? So this will be negative, this will be negative, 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 positive. And 2 minus 1 is positive. So overall positive. So look, this is coming. But you have not to check each and every time. What you have to do, only you have to see the extreme one. Is it positive or negative, right? Symbolically, I say that if the value of x greater than 4, so this is coming as positive, or this is coming as positive, then alternatively, it has to change the sign. So this is positive, so this will be negative, then negative. Overall, what we required, product of this 3 will be greater than or equal to 0. So this will be positive. So this is positive when we can see this or with this is the positive person and this is the positive person. We know that there's an equality sign. So we have to write this as 1, 2, 3, close interval, union 4 to infinity. Right. Is it okay? Is it okay, everyone? Infinity is always open, right? Infinity will be always open. And right, infinity is always open, right? And this is equality sign is there, so exactly one will satisfy. That's the reason we are taking this close. 3, you are taking close. At 4, this will be 0, so you are taking this as 4 as close, and this is open, right? Yes, why not? See, what is this theory? What is this coming as? This is called method, or we have to check where this value will satisfy, right? See, x minus 1, x minus 3, x minus 4. X minus 1, x minus 3, x minus 4 greater than or equal to 0, right? So what is this theory? What is this? What we are doing, right? Right? My last question ko hi pehle ek bar aur clear karunga, fir main aage chalunga, right? So where this will be zero, make a number line. This number line shows that pure infinity minus infinity means each and every number of the world is there. मैंने एक सिंबॉलिकली ये लिख लिया कि जितने भी नंबर पॉसिबल है माइनस इनफिनिटी प्लस इनफिनिटी मैंने यहां पर लिख डाले, राइट? सिंस दिस विल बी जीरो एट वन, सो आई एम मार्किंग वन. दिस विल बी एट थ्री, सो मार्किंग थ्री, एंड अगेन फोर. व्हाई वी आर मार्किंग दीज नंबर्स? ऑब्वियसली एट फोर दिस विल बी जीरो. इफ द वैल्यू ऑफ एक्स ग्रेटर देन फोर, दिस विल बी पॉजिटिव. एट एंड द वैल्यू ऑफ एक्स इज लेस देन फोर, सो दिस विल बी नेगेटिव. सो around 4, this is changing the sign. Same with 3, same with 1. That's the reason we are doing this, right? Because we have to see the product of these three number will be positive. So obviously we have to see where this will be 0. So greater than the value will be positive and less than the value will be negative, right? Any value greater than 4, 100, positive, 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 3 positive, this will be positive. Right, this is positive, then this is negative. Alternatively, you have to change the sign, right? Positive, negative, negative, positive. Right, positive, negative, positive, negative. Now, what we require, this into this into this will be greater than equals to zero. Equality sign holds for 4 per equality sign hold karega, 3 per equality sign hold karega, and 1 per equality sign hold karega. राइट जस्ट अभी तो एक्सप्लेन किया था लास्ट क्वेश्चन में. फ्यूज लेट ज्वाइन किया क्या? अभी तो एक्सप्लेन किया कि व्हाई चेंजिंग द साइन.
ओ यार वाइल लेट ज्वाइनिंग यार, दिस इज रॉन्ग। ध्यान से देखना, इफ यू आर पुटिंग एनी वैल्यू बिटवीन 3 to 4, राइट, बिटवीन 3 to 4, 3 point something, राइट, 3 point something, 3.1, 3.2, एनीथिंग, राइट। सो 3 point something माइनस 4 विल बी नेगेटिव, राइट। आई एम टॉकिंग अबाउट दिस 3 to 4 की वैल्यूज के, ना। 3 point something, दिस विल बी नेगेटिव, 3 point something, दिस विल बी पॉजिटिव, दिस विल बी पॉजिटिव, पॉजिटिव इनटू नेगेटिव विल बी पॉजिटिव, सी देयर इज अ नेगेटिव साइन, राइट। ओके ओके नाउ सो व्हाट व्हाट दिस पॉजिटिव मींस, जो ऊपर है उसे मैंने पॉजिटिव बोला, नेगेटिव मींस जो नीचे है, देन अगेन पॉजिटिव नेगेटिव, दिस इज कॉल्ड वेवी कर्व। वेवी कर्व में ये पॉजिटिव मींस जो इस लाइन के ऊपर है, दैट इज पॉजिटिव, नेगेटिव मेरे को लाइन के नीचे ले जाना है, जीरो पर मेरे को एग्जैक्टली इसे क्रॉस करना है, एंड नेगेटिव आने पर फिर से इसे नीचे ले जाना है, राइट। व्हाट वी रिक्वायर्ड, मुझे क्या चाहिए, प्रोडक्ट ऑफ दीज थ्री विल बी पॉजिटिव। पॉजिटिव कौन कौन से पोर्सन में मेरे को पॉजिटिव मिल रहा है, तो एक ये पोर्सन में मेरे को पॉजिटिव मिल रहा है, राइट। सिमिलरली ये पोर्सन में मेरे को पॉजिटिव मिल रहा है, राइट। ये दो पोर्सन है जिसमें ये पॉजिटिव जा रहे हैं, सो व्हाट वी रिक्वायर्ड फ्रॉम दिस, मुझे आंसर लिखना है, सो आई एम राइटिंग 1 to 3 यूनियन 4 to infinity, राइट। यहाँ पर इक्वलिटी साइन ले रहा है, क्लोज ब्रैकेट दिया है, क्लोज ब्रैकेट मींस 1 is satisfying, 3 is satisfying, 3 satisfying, बट इनफिनिटी विल बी ऑलवेज इन ओपन ब्रैकेट, सो दिस कुड बी द आंसर। नाउ द क्वेश्चन फॉर यू, x-2, x-6, x-8 greater than equal to 0, do it fast. यस बेटा, यस सोहम, सही बोला, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है तीनों का प्रोडक्ट ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, अथर दिस इज गिवन प्रोडक्ट ऑफ ऑल थ्री ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो मींस इधर दिस इज जीरो और ग्रेटर देन जीरो मींस पॉजिटिव। रनक वेरी गुड, सोहम वेरी गुड, ध्रुव वेरी गुड, write down the answer Aditya, everyone is able to write the answer, write down, Raj just check your answer, very good Vedant, wow, great, everyone is getting this right, right, what is this, x-2, x-6, x-this, right, Ayush, very good, this is the number line, minus infinity to plus infinity, this is number 2, 6, 8, any values greater than, right, 8 will be positive, then negative, positive, then negative, positive, negative, positive, negative, राइट। अर्चित वन क्यों ले आया बेटा, सो नाउ द नंबर स्टार्टेड विथ 2 to 6 इज दिस पोर्शन एंड 8 to infinity एंड दिस इज क्लोज्ड, क्लोज्ड मींस दिस दीज वैल्यूज विल सेटिस्फाई 2 to 6 यूनियन 8 to infinity, राइट। Aditya, is it okay? Union means you are saying either this is the answer, last class mein maine explain kiya tha waise, this is the answer or this is the answer. Okay, now one more for you. X-6, X+4,
x माइनस टू दिस टाइम लेस देन इक्वल टू जीरो। लास्ट क्लास का एक्सटेंशन है बेटा ये। लास्ट क्लास में हम लोगों ने इसे स्टार्ट किया था, वीवी कर्व मेथड और साइन स्केल। अभी देखता हूं, सो देखना। माइनस फोर टू सिक्स, एनी वैल्यू ग्रेटर देन सिक्स विल बी पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव। व्हाट वी रिक्वायर्ड, पॉजिटिव पॉजिटिव, बट इन दिस केस व्हाट वी रिक्वायर द नेगेटिव पोर्शन। द नेगेटिव पोर्शन इज दिस वन एंड दिस वन, राइट। सो आंसर इज कमिंग फ्रॉम माइनस इन्फिनिटी टू माइनस फोर, यूनियन यूनियन इज दिस इज द नंबर एंड दिस इज द नंबर, राइट। टू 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 सिक्स, राइट। टू क्लोज सिक्स क्लोज। वाह ग्रेट ग्रेट, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ऑलमोस्ट एवरीवन, वेरी गुड, नाइस, वेरी गुड। नाउ सो दिस इज द सिंपल थिंग, बट व्हाट इज दिस ड्रू, बट सर वी कैन हैव value bigger than 6. What is the meaning of this? Okay. Okay. Very good. Now means if you have the three terms or four terms or five terms is greater than zero. Now I'm doing something like x minus 3, x minus 7, x minus 10, and x minus 11 greater than zero. Try this.
यस ऑब्वियसली दिस इज इन डिवीजन. See, now what you have to do, first same thing, make the number line carefully, everyone. And the same thing you have to do where these all will be equal to 0. 3, 7, 10, 11. Any value greater than 11, right? Positive, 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 positive. So this is positive, negative, positive, negative, positive. What we require, the positive part. Sine scale. But this is not equal to zero. So everywhere there will be open bracket, right? Numerator mein rahe number ya denominator mein rahe, the same thing will be there. Keval ye khyal rakhna hai, right? Ye khyal rakhna hai ki jo hamare paas ye number hai, x minus 11, jo bhi niche aa raha hai, डिनोमिनेटर में आ रहा है, दिस मस्ट नॉट बी इक्वल टू जीरो, राइट? तो हमने एक्स 11 को इक्वल टू जीरो नहीं रखा, राइट? एक्स माइनस 11 को जीरो नहीं रखा, क्योंकि ऊपर वाले जीरो इसलिए नहीं रखे क्योंकि इक्वलिटी साइन यहां पर नहीं थी, राइट? सो माइनस इन्फिनिटी, वी नीड द पॉजिटिव पार्ट. 3 ओपन ब्रैकेट यूनियन 7 टू 10 ओपन ब्रैकेट यूनियन 11 टू इन्फिनिटी ओपन ब्रैकेट. हाउ मेनी ऑफ यू गॉट द सेम आंसर? Please write yes. Very good, very good. This ye jo bana hua na positive negative pure, this is the sine scale ya wavy curve, isi ko read karte hain. Eleven is a number, this will be jahan par ye sign change karega. Main jitne bhi equal to zero soch raha tha wo sab sign kahan par change karenge, to x minus 11 bhi apna sign change karega. मैं किसी को भी जीरो नहीं कर रहा हूं, देखो नॉट इक्वल टू जीरो है, सब में ओपन लगे हुए हैं, मीन्स नॉट इक्वल टू जीरो, राइट? मैं तो केवल इसलिए लिया हूं कि वो साइन चेंज कर रहा हो वो दिखा सकूं. जैसे इफ आई एम सेइंग एक्स माइनस 1 अपॉन एक्स माइनस 3 ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, राइट? अब ये ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होने का क्या मतलब है उसे समझना. वी आर मेकिंग द नंबर लाइन, दिस इज द नंबर लाइन, राइट? So we are saying this will be 0 at 1, this will be 0 at 3, right? Jo 11 kyun 0 hua, kuch logo ke dimag mein hoga ki 11 kyun 0 hua, 11 ko kyun le raha hu, uske liye ye ek support mein I am giving you the example, no? Dhyan se samajhna. So this will change sign at 1 and this will change the sign at 3. So this is 1 and this is 3, right? So at this will change the sign at 1, this will change the sign at 3, right? And this will be open because x is not equal to 3. If x is equal to 3, then this will be something upon 0. Any number upon 0 is not defined. This is open, but at x is equal to 1, this will be 0, right? Open means we are not taking the number. Close means we have to include the number in our solution, right? We have to make the solution set ki kab ye satisfy karega, right? Open and closed. Open means we have not to take that number. Close means we have to take that number, right?
सो एनी नंबर वी आर पुटिंग ग्रेटर देन 3, एनी नंबर ग्रेटर देन 3 विल बी शोइंग दिस पॉजिटिव, सो दिस इज नेगेटिव, सो दिस इज पॉजिटिव, राइट? सो दिस इज द साइन or the wavy curve coming something like this, right? This number is, this is coming as positive, then zero, then negative, then positive. This is the number, right? So what we required, this greater than equal to zero. So this is greater than zero, this is greater than zero, right? Equal to zero is this one, right? Equal to zero we support karne chahiye. So I'm writing the answer, minus infinity to one, union three to infinity, 3 is open. See, this is called the open bracket. This is called the closed bracket. Right? Agar 3 close ho jata, to this will be 3 minus 3 will be 0. 3 minus 2 upon 0. Something upon 0 is always not defined. Yeah, I guess you know this. Na? What is the value of 1 upon 0? Is it okay? Piyush. Piyush, is it okay? Piyush, is it okay? Okay, Nityasri, very good. Samarth, kya ye likha? Samarth, unmute yourself. Apna, raise your hand, Samarth. Pratyush. Pratyush. Sir, assignment में doubt है. हाँ? Assignment में doubt था sir. कहाँ का क्या बात कर रहा है तू? तेरा आपने assignment दिया था ना? अरे अभी क्या पढ़ा रहा हूँ मैं तेरे को बेटा यहाँ? ठीक है sir, बाद में पूछता हूँ. समर्थ. Samarth, raise your hand, Samarth. Samarth? Yes, sir. Ask, I want to ask anything? No, sir. Are you hand raise? Okay, Saurav. Aapne bola. Nahin, beta, uske pehle se hand raise tha, tera galti se hua hoga. Saurav. यहाँ पर से समझ में आ जाएगा ना, कोई दिक्कत okay, मैं अभी उसे लेके चलता हूँ ना, नो वरी, ठीक है? सर्वेश. सर वो सर 3 से ज्यादा होगा तो मतलब पॉजिटिव कैसे होगा? अगर मतलब नहीं, मतलब अगर हमने 1 से कम लिया और 3 मतलब डिनोमिनेटर. माइक थोड़ा सा दूर ले जा, माइक थोड़ा सा दूर ले जा ना, थोड़ा दूर ले जा के आराम से सांस लेके बोल, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भाग नहीं रहा ना, माइक थोड़ा सा दूर ले जा के प्यार से बोल. हाँ सर, अगर मतलब डिनोमिनेटर और दूर, थोड़ा और दूर सर, हमने मतलब डिनोमिनेटर में हम लोग ने 3 से ज्यादा लिया और न्यूमरेटर में 1 से कम लिया तो फिर पॉजिटिव कैसे हुआ? वेरी गुड यार, तू तो वाह वाह, तो क्लैप करने वाला बात है. तू x को एक ही बार में दो अलग अलग वैल्यूज कैसे रख देगा? इंटरस्टेलर मूवी बना रहा है क्या? सर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में भी है ना. अरे एक आदमी एक ही बार अच्छा, वैसे हाँ. अरे वैसे कैसे? हाँ, सर, x तो x है, एक ही x है ना. हाँ सर, समझ गए. अरे ये सॉरी सर, कोई बात नहीं बेटा. अर्चित. अर्चित सर, सर आपने ये जो सर. हाँ बेटा, थोड़ा धीरे धीरे, थोड़ा सा धीरे धीरे पूछो, रुको मैं थोड़ा साउंड कम करता हूँ. आवाज आ रही है बेटा, बोल सकते हो आप सर? हाँ यस बेटा. सर आपकी आवाज भी, यस सर, सर डाउट
पर उससे पहले आपकी आवाज बीच बीच में सुनाई नहीं दे रही। क्या कह रहे हो? मैं जब जब बोलूंगा सुनाई देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ये नहीं, प्रॉब्लम नहीं है बेटा, ठीक वो आ रहा है ना, आप बोलो कुछ। हाँ सर, ये जो आपने क्लोज ब्रैकेट बनाया है। हेलो सर। हाँ, सर हम जैसे आपने पहले वाले में बनाया है ओपन ब्रैकेट फिर क्लोज ब्रैकेट, ऐसा बना सकते हैं हम या हमको एक ही ब्रैकेट यूज करना पड़ेगा? जो नंबर आपको नहीं लेना हो, जो इक्वलिटी साइन को होल्ड नहीं करेगा वो ओपन ब्रैकेट लेगा, जो इक्वलिटी साइन को होल्ड करेगा वो क्लोज ब्रैकेट लेगा। इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी कभी क्लोज नहीं होते, वो हमेशा ओपन होते हैं। क्या समझा? इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी दोनों हमेशा ओपन होते हैं। अब ध्यान दो, क्वेश्चन जो गिवन है उसमें एक्स इजिकल टू वन, एक्स इजिकल टू वन पर तुम्हारी वैल्यूज क्या आ रही है? ओके सर, सर एक नहीं पूरा, अरे पूरा बात तो सुन यार, गजब हाल है। अरे पहले पूरे बात तो सुन, फिर आधा कंफ्यूजन करेगा। फिर x is equal to 1 पर ये 0 हो रहा है, 0 upon something will be always 0, अगर नीचे 0 नहीं है तो 0 greater than equal to 0, तो equal to 0 को satisfy कर रहा है, क्योंकि वो equality को satisfy कर रहा है, इसलिए हमने यहाँ पर close दिया। क्योंकि denominator में x is equal to 3 है, and we know that कोई भी नंबर अगर डिनोमिनेटर में 1 अपॉन 0 जो आता है, तो 1 अपॉन 0 की वैल्यू जो होती है वो नॉट डिफाइंड होती है, राइट? नॉट डिफाइंड होती है, तो 3 मैं नहीं ले सकता, इसलिए हमने ओपन दिया। एक मेरे को किसी ने अभी लिख के भेजा था tan 90 इज इक्वल टू 1 बाई 0, राइट? रेज योर हैंड, किसने लिखा था? किसी ने लिखा था? रेज योर हैंड, समर्थ। हाँ समर्थ, ये मैंने आपको अनम्यूट किया। हाँ बेटा बोले। सर साइन 90 अपॉन कॉस 90 1 अपॉन 0 होता है, तो वो नॉट डिफाइंड होता है ना? तो याद रखना कि टेन 90 की जो वैल्यू होती है वो बोली जाती है नॉट डिफाइंड। टेन 90 की जो वैल्यू होती है ना वो नॉट डिफाइन होती है। होता क्या है ना, जब तक आप 10th में रहते हो, ध्यान से सुनना बात को ना, ये टेक्निकल इशू हो जाती है, 10th में रहते हो तो आपको इन्फिनिटी बताया जाता है इस वैल्यू को, राइट? जब तक आप 10th में रहते हो इन्फिनिटी बताया जाता है। जैसे 11th में आते हो आपको ये 100% इनकलकेट किया जाता है कि ये वैल्यू जो है ये नॉट डिफाइंड होगी, मतलब ये हमारे लिए बस में ही नहीं कि हम डिफाइन कर पाए। ऐसा क्यों? आप तो थोड़ा सा पढ़ चुके हो समर्थ, इसलिए आप जानते होंगे, जब हम लोग 10th तक स्टडी करते हैं तो 10th तक में हम लोग केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करते हैं, राइट समर्थ? हां सर। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करते हैं, और हम लोगों ने ग्राफ देखा होगा, टैन का ग्राफ तुमने देखा होगा, तो टैन का ग्राफ देखा होगा तो ये ऐसा जाता है, केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट में मैं देखूं तो वो 0 से 90 के बीच में वो इन्फिनिटी को टेंड कर रहा होता है। लेकिन जैसे आप 11th में पहुंचते हो पता चलता है कि ये माइनस इन्फिनिटी चला गया 1090 प्लस 0 डिग्री पे, तो वो माइनस इन्फिनिटी से कहीं वो स्टार्ट होके आ रहा है, तो 90 डिग्री पर एग्जैक्टली ये कहाँ था ये बोल पाना हमारे बस में ही नहीं है, तो वी आर नॉट एबल टू से एनीथिंग, दैट्स द रीजन 1090 इज नॉट डिफाइंड। ठीक है, ओके। आदित्य विक्रम सिंह सर, can we multiply both the sides by x minus 3 sir? sir वैसे critical point भी आ जाएगा, but लेकिन sir फिर वो एक मिनट आराम से ना, what is the meaning of critical point? sir taking out the point at which the equation will be defined as zero. नहीं बेटा, definition critical point का एकदम ये नहीं होता है, ये word use नहीं करेंगे ना, दूसरा question ले आओ। ठीक है, वो critical point नहीं होता है। दूसरी बात, ये बिल्कुल गलत बात होगी अगर आप दोनों तरफ किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो जब तक आपको ये नहीं मालूम है कि वो नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो दोनों नंबर तरफ नंबर मल्टीप्लाई करने का आपका स्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाएगा। यस सर, थैंक। ठीक है, सो नाउ तो ये हमारे पास क्या क्या चीजें आ गई, अब इसको हम लोग रीड करते हैं, राइट? फर्स्ट हमारे पास आ गई ईच एंड एवरी वैल्यू, वो न्यूमरेटर में हो और डिनोमिनेटर में हो, दोनों ही केसेस में ईच एंड एवरी वैल्यू विल बी इक्वेटेड विद जीरो, राइट? सबको हम जीरो से इक्वेट करेंगे, राइट? फर्स्ट स्टेप वन ये रहेगा। स्टेप टू क्या जा रहा होगा, राइट? सब ईच एंड एवरी वैल्यू, अगर वो जीरो आ रहा है तो विल मार्क दिस
mark this in number line system, right? हमने number line system में पूरी को mark कर दिया. Third, right? Use open and closed brackets for equality or non-equality, right? Open और close आपको use करने, open किसके लिए use करना है? Open करना है जहां पर वो equality नहीं लेगा. Denominator में हमेशा open रहेगा, वो कभी भी close नहीं होगा. Numerator में closed कब होगा? जब greater than equal to sign को वो hold कर रहा होगा, right? Fourth, start from right side को start करो, उसे check करो वो positive आ रहा है या negative आ रहा है, right? Step fifth, make wavy curve, right? ऊपर है तो ऊपर के लिए ऊपर बनेगा, नीचे के लिए नेगेटिव के लिए नीचे बनेगा ना, जीरो पर क्रॉस करेगा. ये तीन चीजें, राइट. सिक्स्थ, राइट डाउन योर आंसर. ये छह स्टेप है. फोर्थ वन, स्टार्ट फ्रॉम राइट साइड को चेक करो, कोई भी सबसे बड़ा नंबर पुट करके कि दिस इज कमिंग एज पॉजिटिव और नेगेटिव. कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो बेटा, राइट साइड से यूज करोगे तो पॉजिटिव नेगेटिव अल्टरनेटिवली लगाना आपको आसान रहेगा. नोटेड एवरीवन, डू इट फास्ट. सर्वेस, नोट कर लिया? पीयूष, ओपन एंड क्लोज ब्रैकेट जो होगा ना, ओपन एंड क्लोज ब्रैकेट क्या होता है कि अगर मेरे न्यूमरेटर में कोई नंबर है मेरे पास, राइट, इसी के लिए ये ओपन और क्लोज रहेगा ना. जैसे अगर मान लो ये होता, तो हमेशा ख्याल रखो कि x = 6, राइट, x = 6 जो है वो हमेशा ओपन रहेगा, ओपन ब्रैकेट में आएगा ना, ये कभी इक्वल टू सिक्स नहीं हो सकता. ये डिपेंड करेगा, 1 और 3 जो है ये डिपेंड करेगा यहाँ की इक्वलिटी पर, क्योंकि यहाँ इक्वल टू साइन है तो 1 और 3 पर क्लोज ब्रैकेट होंगे, 6 पर ओपन ब्रैकेट होंगे. प्यूस, इज इट ओके? क्लोज का मतलब सेटिस्फाई करता है, ओपन का मतलब सेटिस्फाई नहीं करता. वो वैल्यू एग्जैक्टली 1 पुट करोगे तो वो सेटिस्फाई कर रहा है, 0 = 0 आ रहा है, 3 सेटिस्फाई कर रहा है तो 3 हो जाएगा, एंड 6 बोलोगे तो 6 सेटिस्फाई नहीं कर रहा है. यही थर्ड स्टेप लिखा है मैंने. सौरव, यस, आस बेटा. वेवी कर्व मेथड. सर्वेस, यस, ओके, आगे बढ़े. राइट, 6 स्टेप सबने लिख लिए होंगे. सर्वेस शायद कुछ पूछना चाह रहे हैं. हाँ सर्वेस, बोलिए प्लीज. सर, फर्स्ट स्टेप एक बार फिर से बताओ. क्या फर्स्ट स्टेप में दिक्कत गया बेटा? न्यूमरेटर जानता है, डिनोमिनेटर जानता है, पिछले 25 क्वेश्चन तो वही किया, लास्ट क्लास और इस क्लास को मिला के सबको जीरो किया. ओपन लिखा है कि ओपन लिखा है? ओपन लिखा है बेटा, डिनोमिनेटर ओपन रहता है. राज, सर आपने पहले बोला कि दोनों तरफ को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, ऐसे क्यों है सर?
आपने पहले बोला ना सर कि दोनों तरफ डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। बेटा आपको मालूम नहीं ना कि दोनों जो डिनोमिनेटर है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो कैसे मल्टीप्लाई करोगे, गलत हो जाएगा ना। अगर वो नंबर नेगेटिव रहा तो इनइक्वालिटी साइन तो फिर अल्टर कर जाती ना, चेंज हो जाएगी ना। अच्छा, तो नेगेटिव रहा तो साइन चेंज होता सर? हो जाता ना बेटा। देखो अभी जादू दिखाता हूँ तुम्हें ना, मान लो 5 greater than 3 है, सही है ये? हाँ सर। दोनों तरफ -1 मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो क्या हो गया, -5 greater than -3, क्या ये सही है? नहीं सर। याद आया, ऐसा पढ़े होगे बचपन में? याद नहीं सर, लेकिन अभी समझा। ठीक, नेक्स्ट। लोअर योर हैंड बेटा। हाँ सर। Right, now question for you. (x-2, x-3, x-8) / (x-4, x-10) > (0) First one. Second, (x-1, x-6) / (x-5) > (0). Third, (x-2, x²) - 16 / (x-1). Right, (= 0). Right. Okay. Do it. 3 questions. Tino nikal ke beta. All three. Do all three. Complete all three. ऐश्वर्या यस सर। ओके ना बेटा? यस सर। ठीक, वेरी गुड वेरी गुड, देवाशीष वेरी गुड, आत्या वेरी गुड, विनांत वेरी गुड। क्लोज ओपन भी विनांत लगा सकता है, थोड़ा सा देखेगा ना, यू आर एबल टू डू दैट। प्रत्यूष वेरी गुड, यशमित वेरी गुड, वर्ज वेरी गुड, राज वेरी गुड। ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट छोटी छोटी बातें हैं, बट यू विल बी एबल टू क्रैक दिस।
डन राज सर, वेव हमेशा एक नंबर के बाद एक नंबर हमेशा वेव जैसा नहीं आया समझ में बेटा, फिर से एक बार प्लीज सर। जैसे अगर फर्स्ट वन में 2, 3, 4 है स्टार्टिंग में, अभी सॉल्व करने दो ना, उसके बाद देखना ना। ऐसा मतलब कॉमनली पूछ रहा हूँ कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे एक नंबर, एक नंबर के बाद एक नंबर कंटिन्यूसली होता है सर। नहीं जरूरी नहीं है, कुछ भी रहेगा कहीं भी, कहा दूसरे वाले में कहा है, तो ऐसे ही कुछ भी रख, रैंडमली लिख रहा हूँ कोई नंबर, कुछ भी आ सकता है ना। मैं पूछा था कि जो वेव है दो नंबर के बीच एक ही वेव नहीं रह सकता। नहीं बेटा, बहुत सारे अभी बहुत सारी चीजें पढ़नी है, अभी तो जस्ट स्टार्ट ही किया हूँ, बहुत सारी चीजें हैं अभी, कोई भी चीज ऐसा नहीं बनाओ। जितना मैंने बनाया ना अभी, बना के आपको जितना कुछ लिख के दिया ना, बस उतना ही अभी दिमाग में रखे ना, इसके बाद और चीजें अभी एड अप होगी, वो जितनी चीजें हैं वो छोटी पड़ जाएगी और बड़ी चीजें होंगी एक दो क्लास बाद में, और बहुत अधिक इससे आगे बढ़ जाएंगे हम लोग ना। कोई भी हमेशा वाला मैथ तो चलता ही नहीं बेटा ना, ये बड़ा अजीब सा है मैथमेटिक्स जो है ना, एकदम नेचर से निकला हुआ चीज है। आज से पहले कभी किसी ने सोचा था कि 2 महीने 2.5 महीने तक हम लोगों को घर पे ऐसे रहना पड़ जाएगा कोरोना के कारण, तो कब क्या चीजें हो जाएगी, दिस इज कॉल्ड मैथमेटिक्स ना, एकदम मैथमेटिक्स है वो, प्रोबेबिलिटी गेम चलता है, कब क्या रहेगा हम में से कोई नहीं जानता, बस हम लोग कोशिश वही रहती है ये कर पाए। तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ स्टार्टिंग विद फर्स्ट वन, हमें एक्स का वैल्यू हर रेस के लिए डाल के चेक करना ही पड़ेगा ना। नहीं बेटा, एक बार केवल चेक करना पड़ेगा, बताया तो ये 2 है, ये 3 है, जहां जहां 0 हो रहे हैं 4 है, 8 है, 10 है, 10 से कोई बड़ी वैल्यू बताओ मेरे को। 100 ले ले, 100 माइनस 2, 100 माइनस 100 माइनस, सब पॉजिटिव, ये पॉजिटिव हो गया, फिर नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, अब साइन स्केल भी बना लेते हैं, वे भी कब बना लिया, गलत पूछ रहा था फिर तुमने, बोला हर एक में चेक करना पड़ेगा, चेक नहीं करना पड़ेगा, ऑल्टरनेटिवली लिखना पड़ेगा। भाई सब पहले मैं पूछ रहा था कि ऐसे ही होता है हमेशा या फिर हमेशा नहीं होता, और मैंने कहा था हमेशा नहीं होता, स्टिल मैं अपनी बात पर हूँ, हमेशा नहीं होता। एक क्वेश्चन देख के दिमाग ना लगा, अभी अभी इसमें बहुत सारी चीजें ऐड होनी है, सिर्फ फर्स्ट वाला प्लस है, नेक्स्ट वाला माइनस के से। यार नहीं समझा, पूछ रहा है कुछ या क्या, ऐसे ही टाइम पास मार रहा है? नहीं सर, पूछ रहा हूँ सर के पास। हाँ क्या पूछ रहा है सर? अभी आपने बोला सर कि अगर फर्स्ट वाला प्लस है तो नेक्स्ट वाला माइनस होगा। हाँ तो पहले आपने बोला कि नहीं, तो कौन सा सही है सर? तो सिर्फ फर्स्ट वाला देख के ही पता चल जाता है सर, नेक्स्ट वाला माइनस फिर प्लस माइनस प्लस ऐसे करने है ना। अबे अभी तो पढ़ना शुरू किया है, अभी तो एक क्वेश्चन से कैसे दिमाग में लाएगा कि हमेशा क्या सही होगा? वही तो बताया कि इसके पहले कोरोना नहीं था, अब कोरोना आ गया, इसके बाद कोई और रोना आ जाएगा। तो यहाँ पर एक ये क्वेश्चन है, इसमें ये ऐसा चल रहा है, अभी तक जो पढ़ाया उसमें ये चल रहा है, आगे जाएंगे तो इसको और चेंज करना पड़ेगा ना। अभी हम लोग 10% पर हैं जो पढ़ने जा रहे हैं उसके, तो यहाँ पर ये ऐसा वर्क कर रहा है, समझ गया बात को कि नहीं? हाँ सर समझा सर। अब ये रहा क्लोज ओपन, देखें तो 2 पर क्लोज्ड है, 3 पर क्लोज्ड है, 4 पर ओपन है, 8 पर क्लोज्ड है, 10 पर ओपन है, राइट? मुझे लिखना शुरू करूं आंसर, 2, 2, 3 दोनों क्लोज्ड हैं, पॉजिटिव चाहिए था, यूनियन 4, 2, 8 ओपन क्लोज्ड यूनियन 10 to infinity, ये दोनों ये रहा। कितने लोगों का सही है?
वेरी गुड यार, ऑलमोस्ट सभी का लग रहा है ये तो. किसी का गड़बड़ हुआ क्या? पीयूष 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 यस पीयूष यस पीयूष हेलो सर. हाँ सर, एक को ये पूछना था कि ये 10 और 10 टू इनफिनिटी व्हेन यू आर टेकिंग, व्हाई आर यू पुटिंग इट इन क्लोज ब्रैकेट? व्हिच वन बेटा, फॉर 10? हाँ सर, 10 टू इनफिनिटी. इफ यू विल पुट x इज इक्वल टू 10, तो व्हाट यू आर गेटिंग इन क्वेश्चन, 10 माइनस दिस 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 बिला अपॉन 0, समथिंग अपॉन 0, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ समथिंग अपॉन 0? एनी नॉट डिफाइंड. सो व्हाई यू वांट टू टेक द वैल्यू दैट्स नॉट डिफाइंड हियर? No, we have to take you where this will be positive, na? I got. Ki for 10 it will be closed, but then for infinity, it should be. What infinity? Sir, infinity is a positive number. Any positive number you are putting, so this will be positive only. Okay, got it, sir. Na? Okay. Okay. Next, second question. If you are not getting this, na, just ask, na. Just these are the simple thing. 1, 5, 6. Any value greater than 6 will be positive. Like genuinely, I have given all the questions that will start with positive, right? Positive, negative. What we require less than 0 means the negative portion, and C. 5 will be open. 1 and 6. These two will be open again. Why open? Because there isn't any equality sign. So only less than 0 means negative, not equal to 0. Minus infinity to 1, union 5 to 6. Is it okay? Piyush? Piyush, raise your hand. Yes. Piyush. Sir, I didn't understand why all closed. Where, beta? Second one. Where closed or not closed? Sorry, open. What is your question? Ask please properly. Sir, our question is why all of them are closed? But there isn't any closed. All are open. Sorry. Why are all of them open? What is the meaning of open and closed? Open is which we are not including, right? Okay. We are not able to include the number? Because these values not satisfied. So, if you are saying ki one is satisfying this or not, exactly one is satisfying this or not, if you will put x is equal to 1, this is satisfying this or not, at 1 this will be 0. To 0 less than 0, is it a true statement? Is it the valid statement? So, we have not to take this one, right? At 5, we already discuss this thing, ki at 5, this will be 5 minus this any number upon 0. Something upon 0 is always not defined, so any number is in the denominator, we have not to take this. That's the reason I'm not taking. And again, at 6, this will be 0. 0 less than 0, is this a valid statement? Okay. Right? Anyone else? Anyone? Okay to all? Very good. Yes, Suham? Yes, Vasist? Sir, why did we include 5 to 6? It should be 6 to infinity, no? What you required, positive or negative? This is less than 0 or greater than 0?
what you have to write, what is your possible answers. This whole thing will be less than zero or greater than zero? Less than zero. Less than zero means negative or positive? Sorry sir. Okay. नहीं बेटा ये होते हैं मतलब these are the common mistakes, right? So like after 20-30 question ना you will be comfortable कि okay now I know कि I'm not to repeat my mistakes and all, right? Next. Third question. Third is a beautiful question. And in every question you'll get something new, right? What is new in this case? See. This will be 0 at 2. This will be 0 at 1. And this will be 0 at plus and minus 4. This is plus 4 and minus 4. But we have to wait. Do question kisi ke kuch aaye hain today? One is Yasmit. Yasmit, raise your hand please. Yes, Smith. Hello. Yes. Pizza. Sir, 0 divided by anything is 0 or. Kya kar raha hai basically? 0 divided, 0 divided by 0 is not defined. 0 divided by any other number except 0 will be 0. Okay? सर तो 0 डिवाइड बाय 0 सॉरी 0 डिवाइड बाय एनीथिंग इज 0 ना एक्सेप्ट 0 0 डिवाइड बाय 0 इज नॉट डिफाइंड ओके हां 0 डिवाइड बाय 0 इज नॉट डिफाइंड ओके सो हम सर इफ ऑन द अगर अभी दो ब्रैकेट्स में देयर इज x माइनस 2 एंड x स्क्वायर माइनस 16 बट इफ देयर इज द सेम वैल्यू इन बोथ द ब्रैकेट्स देन वी ओनली काउंटेड एज वन ऑन द नंबर लाइन राइट Come again. Sir, if in both the brackets the value is x minus 2, then on the number line we only count it once, right? Yes, that will come later. Very good question. Very valid question, beta. But come later, na? Just wait for that. And beautiful, very, very good question. Very good question. That would be the question. Ayusha? Yes. Numerator or denominator se fark पढ़ता है ये भी पढ़ता बेटा कि आपको जो क्वेश्चन गिवन था उसमें ध्यान से देखो केवल लेस देन जीरो था इक्वल टू जीरो नहीं था तो दैट्स द रीजन वी हैव नॉट टेकन दैट नंबर ओके या अवान वेरी गुड बेटा सी क्लोज एंड ओपन एट 4 एंड माइनस 4 एट 1 दिस इज ओपन एट 2 दिस इज क्लोज्ड राइट Any value, positive, negative. So, start with this. Positive, negative. What we require less than equal to 0. Minus 4 to 1, union 2 to 4. We required negative and equality sign is there. That's the reason for numerator I'm using closed bracket. Hopefully, how many of you got right this one? Complete right. Write down yes. I'm counting now. मतलब आप लोगों को थोड़ा ये लगे, but I always count कि कितने लोगों ने yes लिखा, right? उसमें मैं 20% add कर देता हूँ कि कुछ लोग हैं जो like you know ना. Raj, okay now. Okay. Anyone want to ask anything, please? Anyone want to ask Pius again? क्या कर रहा है Pius आज?
Yes, Piyush. Sir, I have a doubt wherein I want to ask you that when you are saying less than zero, when we are saying less than zero, we are not including anything. But when you are saying less than or equal to zero, we are including the numbers. Why is that so? Because if you are saying less than zero, means we have to take only the negative sign where this contain the negative sign. But when we are saying less than equal to zero, so we have to take the negative sign as well as where this will be zero, that we have to take. And equality sign holds for zero, that will be the complete value where this making the number line as zero. So at -4, this is going to be zero. At 2, this is going to be zero. At 4, this is going to be zero, right? So that's in the number line, if you are saying it is negative, so everything will be open up, right? But I have to write down this is negative as well as zero, so then where it will be zero. So at 2, it will be zero. At 4, it will be zero. At -4, it will be zero. But at 1, this is not defined. So at not defined, I'm not taking close sign. It's an open thing. Is it okay? Is it okay? Got it? Okay. No problem. No problem. Koi dikkat nahi. Not a big deal. See, the next thing. Now, again, 3 questions I'm giving you. And this time I'm expecting, right? Okay. X -2, X -7, X +4, X -+1, greater than 0. Second, X square -4, X square -1, form X -6, less than equal to 0. Third one, x square -1, x square -3x, x square -8x +15 upon x -6 greater than 0. That's it. All three.
Now, this is 2, 7, minus 4, minus 1. We have put in the value, right? Any value greater than 7, positive, negative, positive, negative, positive. Right? Right, greater than 0 sirf hai, to obviously sab mein open hoga. Right? Mujhe kya chahiye? Positive. To ye portion mera positive hai. Ye portion mera positive hai. Ye portion mera positive hai. Minus infinity to minus 4. Union minus 1 to 2. Union 7 to infinity. First one. जितने लोगों का आंसर मैं देख रहा हूं मुझे तो सबके सही नजर आ रहे हैं. अभी फर्स्ट में रहने दो बेटा, आता हूं आगे वाले पे. पहले फर्स्ट का सब लोग यस लिख लो तो मैं थोड़ा सा जल्दी से काउंट कर लूं कितने लोगों का सही रहा. बस First only. Yes, Atharva? Yes, Atharva? Yes, Atharva? So we can say that जब भी greater than or less than zero होगा तो फिर सारे brackets ऊपर ही रहेंगे. हाँ बेटा. Okay sir. सर्वेश कहाँ x को कुछ कुछ दूसरा number रख दिया क्या? एक में two, एक में seven. सर मैंने negative लिया था. क्या कह रहा? ऐसा क्यों? सर मतलब greater than zero है ना. तो negative क्यों लिया greater than zero है तब? तो ये बता नेगेटिव कब लेंगे सर? ग्रेटर देन सर मतलब जब बोलेगा नेगेटिव है तब. ग्रेटर देन जीरो का मतलब पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है? पॉजिटिव. अरे वाह गजब. और लेस देन जीरो का मतलब पॉजिटिव होता है कि नेगेटिव होता है? तो नेगेटिव. सही और वेरी गुड. छा गया तू तो. अब ये वाला साइन देख. ऐसा साइन दिया A greater than B, तो इसमें क्या पढ़ते इसको? A greater than A बड़ा है इसमें या B बड़ा है? सर A बड़ा है. क्या कह रहा है सर्वेश? तो छा गया बेटा. और ये पूरा का पूरा ये लिखा है, ये greater than zero का मतलब ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है? ये पॉजिटिव. और शाबाश. तो पॉजिटिव आंसर लिखेगा या नेगेटिव लिखेगा? अच्छा हाँ सर. अरे समझा क्या? सर सेकंड वाले में नेगेटिव लेंगे ना. तो सेकंड हाँ सेकंड में नेगेटिव लेंगे. ओके एवरीवन. होपफुली सेकंड सबका सही है. अभी देखते हैं. नंबर लाइन दिस विल बी जीरो माइनस वन प्लस वन माइनस टू प्लस टू एंड सिक्स. दिस इज एनी वैल्यू 100 पॉजिटिव. हमेशा चेक कर लेना मैं अभी तक जितने क्वेश्चन दिया हूं उसमें, क्योंकि वहां पर मैं कैलकुलेशन चेक नहीं करवाना चाहता इसलिए मैं पॉजिटिव वाले दिया हूं, बट हमेशा पॉजिटिव नहीं आएंगे ये ख्याल रखना. राइट मुझे क्या चाहिए? पहले तो ये भी बना लेता हूं, ओपन क्लोज भी कर लेता हूं. क्या चाहिए? प्लस माइनस वन प्लस माइनस टू पर क्लोज है, सिक्स पर ओपन है. मुझे चाहिए लेस देन इक्वल टू जीरो. लेस देन मतलब नेगेटिव भी चाहिए, इक्वल टू जीरो भी चाहिए. माइनस इनफिनिटी टू माइनस टू यूनियन, माइनस वन टू वन यूनियन, टू टू सिक्स दस.
how many of you got right? Please write down, please. Very good. Piyush. हाँ भाई पीयूष बताएं सर समझ में नहीं आ रहा सर कौन से किसको क्लोज लेना है किसको ओपन लेना है किसको जिसमें हमने ये बनाया है ऐसा ऐसा बनाया है क्लोज उसको क्लोज लेना है जिसमें मैंने ऐसा बनाया वो ओपन लेना है कौन सा कैसे समझेगा कौन सा क्लोज है कौन सा ओपन है कौन सा क्लोज है कौन सा ओपन है यहाँ पर लिखा हुआ है ध्यान से देखे न्यूमरेटर में आएगा तो वो क्लोज या ओपन होगा डिनोमिनेटर हमेशा ओपन होगा इज इट ओके ये समझ आया पहले राइट उसके बाद मैंने ये बताया आपको कि अगर ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो हो रहा तो इक्वलिटी साइन होगा तब आपको न्यूमरेटर को क्लोज लेना है और अगर यहाँ पर इक्वलिटी साइन नहीं होगा केवल ग्रेटर देन या लेस देन जीरो होगा तो सब ओपन होंगे इज इट ओके इज इट ओके पीयूष Is it okay? Raise your hand. Yes, Pius. Is it okay? Yes, sir. हाँ. रिपीट इट क्या मैंने बोला वो दोनों को क्या क्या कंडीशन मैंने बताया रिपीट इट कब कब लेने आपको क्लोज कब ओपन डिनोमिनेटर ऑलवेज इज ऑलवेज ओपन वेरी गुड बेटा न्यूमरेटर यू हैव टू चेक इफ इट इज ओपन और नो तो व्हेन इट विल बी ओपन व्हेन इट विल बी क्लोज सो दैट आई डिडंट अंडरस्टैंड इफ देयर इज This is like less than equal to zero. If there is equality sign, so there it will be closed, right? On numerator, right? In this case, there isn't any equality sign, only greater than zero. So everything will be open. Okay. Repeat again. Okay, when there is a less than or equal to sign, everything will be open. Whereas there are... Yeah, what is this here? If there is less than equal to sign or greater than equal to sign, if equality is there, so you have to take close for the numerator. Okay. And if it is only greater than sign or less than sign, so open for everything. Repeat this. When there is an equality sign, it is open for the numerator, whereas when there is an inequality sign, open for everything. Yaar, Pius, kya kar raha hai, beta? If there is a equality sign, equality means closed. Equality means closed. Equality means closed. Repeat this. Equality means closed. Then three times. Equality means closed. Equality means closed. Right? Now, so if there is a equality sign, then the numerator part will be closed. And if there is only greater than or less than zero, then everything will be open. Open means you are not taking the value. Means it will be open, right? You are not taking the value. Close means you are taking the value. That value will satisfy the equation. So it will be closed. Okay. Now. So now the third one. What is this third one? See, only greater than sign, not equal to sign, right? Minus one, plus one. This will be open for 3 and 5. This will be at 6. Positive, negative. We required everything is open. Right. What we required positive sign minus 1 to 1, 3 to 5, 6 to infinity. Minus 1 to 1, union 3 to 5, union 6 to infinity. Is it okay? One minute, don't write. Yeah, now write down.
जितने लोग के हो गए राइट डाउन यस। अरे वाह दिस टाइम fast fast do it fast write down yes everyone if you have completed and not twice only once Piyush very good very good very good yes Piyush sir x square minus 8x plus 15 ko 35 kaise liya hai 8 sir क्वेश्चन इज एक्स स्क्वायर माइनस वन ना सो यू टुक माइनस वन वन फॉर एक्स स्क्वायर माइनस एट एक्स प्लस फिफ्टीन व्हाट डिड यू टेक थ्री एंड फाइव ना बोलती बंद कर दी तुमने तो यार क्लास कौन सा बोर्ड रहा प्यूस तुम्हारा फ्रॉम विच बोर्ड प्यूस प्यूस Yush, are you there? Yush, sir, samajh gaya sir. Main kya kya puchta hai, badmaas. Kuch bhi maar de. Next, anyone want to ask anything? No problem, beta. Puch sakta hai kuch bhi chalega. Again, three and the last three of this kind. Fir concept ko thoda aage main badhaunga. Archit, want to ask Archit? Yes, Archit. Sir, yes, sir. Mom. इसमें हमको मींस लाइक एक्स की कोई स्पेसिफिक वैल्यू एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के अलावा इसके और क्या क्या यूजेस होते हैं बहुत सारे बेटा बहुत मुश्किल होगा अपने को तीन चार क्लास लग जाएंगे इस बात को करने में कि ये कहाँ कहाँ यूज होगा ये आईटी के लिए ऐसा जगह है ना जो तेरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये चीजें हमेशा आएगी ही आएगी तेरे पास मतलब अगर मान ले 30 क्वेश्चन होते हैं आईटी में 25 भी अब तो रहते हैं 25 में कम से कम 10 टू 12 क्वेश्चन में ये जो कॉन्सेप्ट जो आप अभी कर रहे हो इसको यूज करना ही पड़ेगा आपको ना तो अभी तो हम लोग केवल कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं कि एग्जैक्टली हमें केवल कब ये पॉजिटिव है कब नेगेटिव है कोई भी सिस्टम ना उसे हम लोग देख रहे हैं राइट
Yes, Pratyush. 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 Are you there? Sir, हाँ. Third question yes. में denominator में x minus one या x plus one? X minus one है बेटा. स्टार्ट करूं एवरीवन डन स्टार्ट अच्छा लास्ट लास्ट वन मिनट राइट लास्ट वन नो प्रॉब्लम एक्स प्लस वन से भी आप ले फर्क नहीं पड़ेगा वो आंसर में आपको रिफ्लेक्ट हो जाएगी दोनों के लिए All done. Very good. Let's start with past. Very good. See. Minus 4 plus 4, 1 and 2. Any number greater than 4, positive, negative, positive, negative, positive. Positive, negative, positive, negative, positive. We required the positive, this person, there, and this. Minus infinity to minus 4. Ye closed hai. Ye open hai. Ye closed hai. Ye closed hai. Union. 1 to 2. Union. 4 to infinity. Right? Perfect. Very good. Second. It will break into 1, 2. One, two, five. Positive, negative, positive, negative, positive. What we required, positive, minus infinity, 1, 1 closed, 2 closed, 6 closed, 5 open. Union, 2 to 5, Union 6 to infinity close and infinity. Very good. सब सही होगा बेटा गलत होने के लिए तो है ही नहीं ये क्वेश्चन ये तो सही होने के लिए ही है Now it's less than zero, right? अब less than zero में you have to be a bit careful. मतलब नेगेटिव पोर्शन देने केयरफुल क्या बोलूं अब तो इतने क्वेश्चन हो गए कि यू हैव टू बी लाइक राइट डाउन द नंबर 3, 4 दिस इज माइनस 1 प्लस 1 यहां से आएगा एंड अगेन कमिंग एज माइनस 1 दो बार माइनस 1 आ गया एंड 10 ध्यान क्वेश्चन को यहां से मेरे को कन्वर्ट करना था इसलिए मैंने ये काम किया क्या काम किया तो थोड़ा सा मैंने कहानी को चेंज कर राइट समर्थ पूछना चाह रहे हो बोलना चाह रहे हो क्या समर्थ प्लीज सर x प्लस वन x माइनस वन कट कर सकते हैं अच्छा मैं पढ़ाता हूँ फर्स्ट सेकंड दो जो थे ये आई गेस सबके सही हैं ये फर्स्ट टू जो मैंने अभी बताया कितने लोगों के सही हैं जल्दी से वो यस लिखो फिर समर्थ अभी बता रहा हूँ मैं हाँ यहाँ से कहानी थोड़ी सी अच्छी वाली चेंज होनी है दैट्स द रीजन आई एम सेइंग ओके Okay.
everyone, do it fast. Raj, Aban, everyone, do it fast. See, यहाँ पर कहानी क्या आ गई इसे समझना अच्छे से. If it is given x minus 1 the whole square, एक and एक given है x minus 1 to the power 5, दो अलग अलग बात, क्योंकि इसमें पावर जो है वो इवन है, इसमें जो पावर है वो ऑड, नंबर बेस का सेम है बट पावर इवन है, पावर ऑड, राइट. अगर मैं वन से ऊपर का नंबर रखूं एक्स माइनस वन होल स्क्वायर में तो ये पॉजिटिव आएगा, वन से नीचे का नंबर रखूं तब भी ये पॉजिटिव आएगा बट वन पर ये जीरो आएगा. यहां बात करता हूं वन से ग्रेटर नंबर में रख रहा हूं तो ये पॉजिटिव आएगा, वन से लेसर नंबर पर ये नेगेटिव आएगा एंड एट वन इट विल बी जीरो, राइट. जो वर्किंग है, राइट, मतलब साफ है कि ये एक सिंबॉलिक है. मैंने कहा टू पावर, उसके साथ में मैंने इवन जोड़ दिया, राइट. मैंने कहा फाइव पावर, उसके साथ में मैंने ऑड जोड़ दिया. तो जब भी पावर मेरे पास ऑड होगा तो साइन चेंज जैसे चल रहा था वैसा साइन चेंज चलेगा, लेकिन अगर पावर इवन होगा तो साइन चेंज होना बंद हो जाएगा. मतलब पॉजिटिव था इवन पावर वाले नंबर पे आ गया तो पॉजिटिव ही रहेगा, नेगेटिव था तो इवन पावर वाले में नेगेटिव ही रहेगा, वहां पर साइन चेंज नहीं करेगा, राइट. अभी तक जो भी हमने क्वेश्चन किया उस सब में पावर ऑड था, ध्यान दे सब में पावर वन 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 था. वन इज एन ऑड नंबर, वन की जगह थ्री हो, फाइव हो, 101 हो, कुछ भी नंबर हो हमेशा वो ऑड कहलाएगा, और अगर ऑड पावर है तो साइन चेंज होगा, लेकिन इवन पावर है तो साइन चेंज नहीं होगा. राइट साइड में अगर पॉजिटिव है तो उसके लेफ्ट सिम में जो नेगेटिव अभी तक हम लोग करते आ रहे थे अब वो पॉजिटिव ही रहेगा. यस, एक्स माइनस वन द होल स्क्वायर एक्स माइनस थ्री ग्रेटर देन अपॉन एक्स माइनस टू, इसका पावर फाइव कर दिया, इसका पावर सेवन कर दिया, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. ध्यान से नंबर लाइन, राइट, कुछ एक्सप्लेन नहीं किया बेटा, क्वेश्चन पे ध्यान देना है. नंबर लाइन ये बनाया जैसे पहले बना रहा था वैसे ही. फर्स्ट एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है, इवन पावर है, इवन पावर है तो मैं दो बार लिख दिया, ऑड पावर को सिर्फ एक ही बार लिखूंगा. एक्स माइनस टू टू द पावर सेवन है, टू को एक ही बार लिखा. थ्री एक्स माइनस थ्री टू द पावर फाइव है, तो जो भी पावर पावर इवन है या ऑड है तब पावर यहाँ पर इवन था तो दो बार लिखा, पावर हंड्रेड भी रहता तब भी दो ही बार लिखता, पावर ऑड है तो उसे मैंने एक एक बार लिखा, राइट. अब बात आई राइट साइड की, हमने सब में वैल्यूज पुट किया तो हमें मिल गया पॉजिटिव, राइट. तो पॉजिटिव के बाद में ये साइन चेंज करके नीचे आएगा, फिर ये ऊपर जाएगा, बट यहाँ आने के बाद यही रह जाएगा. क्लोज ओपन की बात करें तो ये क्लोज है, ये ओपन है, ये पहले यहां तक देखें बस. Pius, is it okay? एक बार फिर से मैं समझाता हूं, सब लोग ध्यान से, राइट. दिस इज एक्स माइनस वन द पावर इज इवन, वन पर पावर इवन है, मैंने वन लिखा, इवन पावर वाले को दो बार लिखा. x माइनस थ्री टू दी पावर फाइव, इसका पावर ऑड है, पावर देख रहा हूं, जो नंबर ले रहा हूं उसे इवन ऑड नहीं देख रहा, पावर देख रहा हूं, पावर है, मैंने फाइव x माइनस थ्री को थ्री का पावर ऑड था, मैंने थ्री लिख दिया, x माइनस टू टू दी पावर ऐड है, मैंने टू लिख दिया, राइट. थ्री से ऊपर के नंबर को हमने देखा पॉजिटिव, जैसे आ रहा था वैसे ही, जैसा चल रहा है वैसे ही, लेकिन जहां पर इवन पावर है, जहां पर दो बार आ गया है, जिस तरफ अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव में रख दूंगा, नेगेटिव है तो नेगेटिव में रख दूंगा, मुझे चाहिए ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, राइट. कब ये ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो आ रहा है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, माइनस इनफिनिटी टू वन एंड वन से वन भी सेटिस्फाई करते हुए टू, तो मैंने कहा माइनस इनफिनिटी टू टू, टू में ओपन था, यूनियन
3 टू इंफिनिटी 3 पर क्लोज। अभी टाइम लगेगा, एक क्वेश्चन और आपको देखना पड़ेगा। फिर x माइनस 1 टू द पावर 7, x माइनस 2 टू द पावर 5, x माइनस 3 टू द पावर 6, x माइनस 8 टू द पावर 100 ग्रेटर देन इक्वल टू 0। मैंने ये नंबर राइट नंबर लाइन, फर्स्ट काम अपना वही रहेगा नंबर लाइन बनाना, हमने नंबर लाइन बना लिया। ये जीरो हो रहा है 1 पर, मैंने एक बार लिखा क्योंकि पावर इसका ऑड है। ये जीरो हो रहा है 2 पर, मैंने एक बार लिखा क्योंकि पावर इसका भी ऑड है। ये जीरो हो रहा है 3 पर, लेकिन दो बार लिखा क्योंकि इसका पावर इवन है। मैंने 8 पर दो बार लिखा क्योंकि इसका पावर इवन है। इवन आ गया है तो ये साइन चेंज नहीं करेगा, पॉजिटिव है पॉजिटिव, नेगेटिव है नेगेटिव, ऑड वाले में जैसा चलना था वैसा ही करेगा। दो बार आ गया तो साइन चेंज नहीं करेगा, दो बार आ गया तो साइन चेंज नहीं करेगा, एक बार आ गया तो साइन चेंज करेगा। राइट, ध्यान से, मैंने कोई नंबर 8 से ऊपर रखा तो पॉजिटिव, राइट, इवन पावर है दो बार है पॉजिटिव, इवन पावर है दो बार है, ऑड पावर है एक बार है, ऑड पावर है एक बार। ओपन ओपन क्लोज्ड क्लोज्ड पॉजिटिव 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 माइनस इनफिनिटी टू 1 यूनियन 2 टू 3 यूनियन 3 टू 8 यूनियन 8 टू इनफिनिटी। यस रनर, यस रनर आस्क मी, यस रनर आस्क प्लीज। रनक आस्क प्लीज। नित्याश्री सर, यस सर, यहाँ पे 3 पे हम लोगों ने ओपन ब्रैकेट क्यों रखा है? न्यूमरेटर में है या डेनोमिनेटर में? ओके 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 ठीक है। व्रज व्रज प्लीज आस्क। हेलो सर। यस सर, सर वी कैन नॉट डायरेक्टली राइट के भाई, वी कैन नॉट डायरेक्टली राइट टू 2 टू इंफिनिटी सर। नहीं बेटा, क्योंकि उसमें बहुत सारे वैल्यूज है, 3 है 8 है, सैटिस्फाई नहीं कर रहा। इफ यू वांट यू कैन राइट 2 टू इंफिनिटी, यू कैन राइट 2 टू इंफिनिटी, बट एक और साइन होता है, इसको बोलते हैं नेगेशन, मतलब हटाने हैं। कौन-कौन से हटाने हैं? 3 को और 8 को हटाने हैं। आप चाहो तो ये यूज कर सकते हो बेटा। ओके सर, ठीक है। यस ठीक है। ध्रुव, यस ध्रुव सर, 1 के बाद पॉजिटिव क्यों है सर, नेगेटिव के बाद नंबर लाइन की तरह? राइट साइड और लेफ्ट साइड बेटा। हेलो ध्रुव, हेलो, यस ध्रुव, गलती से माइक ऑफ हो गया सर, लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड में वो साइन चेंज हो रहा है ना बेटा, नेगेटिव था तो नेगेटिव से फिर पॉजिटिव जाएगा, 1 का पावर ऑड है। ऐसे सोचो ना कि 1 के आगे की वैल्यूज के लिए अगर ये पूरा क्वांटिटी नेगेटिव आ रहा था तो 1 के पीछे की क्वांटिटी के लिए इट विल बी पॉजिटिव। ओके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस। ओके यस सानिया, Sanya, sir, I didn't understand, sir, I didn't understand the thing, the power, odd and even. Even means even, odd means odd. No. Number 7 is even or odd? Sir, odd, but how do you give that plus sign and minus sign? If you put any value greater than 8, this is coming as positive or negative? Positive. Positive, right? And if I am asking you, like any value, x minus 8 to the power 10, right? If you put any value x greater than 8, right? 9, 10, 100, so this will be positive or negative? So positive, right? Okay. If you put any value less than 8, this will be positive or negative? Negative. No. Put any value? Like? Less than 8, I take 6. I get positive. Yes, in both way it will be positive. So at 8
at 8, if the power is even, this will not change the sign. Now, look into this, your question, right? 8, this having even power or odd power? At 8, this is even power or odd power? Sanya? Is it okay? Raise your hand again. Sanya? Even power or odd power at 8? Even power. So it will not change the sign. Ye pehle jo positive tha, this will be again positive. Is it okay? Yes, sir. Now at 3, see at 3, this having the even power or odd power? Even power. So again, it will not change the sign. It's okay? Yes, but sir. At x minus 2 to the power, this is odd power. So this will change the sign or not? Yeah, fine. Yeah, so yes, from sir. Positive to negative, it's coming. Then negative to positive, it's going and going. Is okay, it okay? Fine. Yes, sir. Right. Thank you. Okay. Right. Next. See. ये मेरे पास इवन ऑड पावर के साथ में वर्किंग इज लाइक है तो सिंपल बात बट वी हैव टू बी केयरफुल राइट सो वन क्वेश्चन आई एम गिविंग यू यू ऑल राइट वन क्वेश्चन आई एम गिविंग यू ओनली एक्स माइनस वन एक्स माइनस सिक्स एक्स माइनस टेन एक्स माइनस फोर एक्स माइनस सेवन Power 3, 5, 12, 8, 9, less than equal to 0. Do it. ऐसा जैसे जल्दी हो जाता है Very good. Open close का ध्यान रखना.
Right. Very good. Anak, very good. See. Start. Number line at 1. 1 times 1, 6. 1 times 6, 10. 2 times 10, 4. 2 times 4, 7. 1 times 7. At 4, open. At 7, open. And other than this will be closed, closed, and closed. 1, 6, thus closed. Any value, 100, positive, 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 everything is positive. Positive, negative. So we have to check, right? So again, it's positive, right? Positive, even power. So positive, negative, even power. So this. First, this is the graph, right? Just me odd power thing, the same sign will be there. But for the odd powers, it will change, right? So what we required, the negative, less than equal to zero. So this person, negative, or there is the person, or equal to zero, this person satisfying, right? So minus infinity to one, union 6 to 7, union the value 10. This is the answer. Logon ne greater than zero likh diya hoga, so you have to be careful. एक गलतियां होगी बट इट्स ओके वर्सेस्ट आई गेस यू वांट टू आस्क एनीथिंग यस प्लीज आस्क सर व्हाई डिड यू इंक्लूड 10 एग्जैक्टली एट 10 दिस विल बी जीरो न्यूमरेटर में द वैल्यू ऑफ 10 इज एट न्यूमरेटर सो वी हैव टू टेक दैट वैल्यू एंड इक्वलिटी साइन इज देयर X minus 10 is in the numerator and there is a equality sign. So both the reason we have taken this. Okay. Persist. Okay. Bridge. Yeah, please ask. Hello, sir. Yes, sir, which kind of bracket is that? Sir, usko waise bracket mein kyu dala, sir? Curly. This is called curly bracket. Curly bracket is for discrete values. याद करो जब हम लोगों ने natural number मैंने बताया था तो एक ये बताया था साथ साथ में कि when started with the numbers nature में numbers होते हैं so we have to write down curly bracket जब discrete values ना discrete values को लिखने होते ना okay मतलब जब particular value रहता है उसको curly मतलब एक ही लोग तो उसको curly bracket में लिखने का discrete bracket हाँ discrete values रहे मतलब कुछ भी 10 है 10 30 है 50 है मतलब मैंने यहाँ लिखा माइनस इन्फिनिटी टू वन इसका मतलब है माइनस इन्फिनिटी टू वन के बीच में जितनी भी वैल्यूज है राइट सब के सब एक साथ में आ जाएंगे राइट और वी आर टेकिंग ईच एंड एवरी वैल्यू बट मैं केवल और केवल ये लिख रहा हूं अगर ना केवल और केवल ये लिख रहा हूं तो इसका मतलब है कि हम लोगों को सिर्फ इतना लिखना है ना कि वैल्यू 10 इंक्लूड करना है ओनली 10 ओनली द वैल्यू 10 राइट यस राज प्लीज वो 10 क्यों इंक्लूड किया समझना है अभी तो बताया ना बेटा न्यूमरेटर में है एंड इक्वलिटी साइन है न्यूमरेटर में है इक्वलिटी साइन होल्ड कर रहा है तो बोथ द रीजन इट विल बी इंक्लूडेड तो 10 वैल्यूज तो सैटिस्फाई करेगी एग्जैक्टली 10 आप पुट करके भी उल्टा देख सकते थे दैट विल बी 0 0 इज लेस देन इक्वल टू 0 मींस इक्वलिटी साइन होल्ड्स अच्छा तो जहां पर लाइन टच कर रहा है वो भी इंक्लूड करना पड़ेगा ना सर नहीं बेटा वो तो देखना पड़ेगा ना कि वो न्यूमरेटर में है या न्यूमरेटर में है अच्छा अच्छा हां या डिनोमिनेटर हाँ, वो भी देखना पड़ेगा समझा अथर्व प्लीज सर हम लोग 10 को ऐसे नहीं लिख सकते दोनों साइड पे क्लोज ब्रैकेट्स नहीं बेटा ये लिखने का तरीका है नोटेशन है बेटा मैथमेटिकल वैसा नोटेशन कुछ नहीं होता है देवरस प्लीज सर सर मुझे ये नहीं समझा सर कि जब इवन होता है पावर तो उसमें दो बार सर क्यों लेते हैं सर 4 4 10 10 एक बार ही लिखो केवल आपके कंसेप्ट क्लियर के लिए है कि इस तरह की चीजें आपके दिमाग में हो जाए यहाँ जो दिख रहा है आपको x माइनस 8 टू द पावर इवन पावर है तो पहले और बाद में दोनों में पॉजिटिव होगा आपको केवल पता रहे कि ये साइन चेंज नहीं कर रहा मैं ऐसा कर देता x माइनस
1 minus x and x minus 8 to the power 10. अब मैं बोलता ये कि 10 के पहले 10 मतलब greater than 10 के लिए ये पूरी वैल्यू पॉजिटिव है या नेगेटिव? 100 आपने रखा तो ये पॉजिटिव आया, ये नेगेटिव आया, तो ओवरऑल नेगेटिव होगा. 8 के पहले 1 टू 8 के बीच में रखा, फिर ये नेगेटिव है. तो 8 के आजू बाजू ये साइन चेंज नहीं कर रहा, ये नेगेटिव था, दोनों तरफ नेगेटिव है. अगर पॉजिटिव है तो दोनों तरफ पॉजिटिव है. ओके सर. राइट सर. और मुझे ये भी नहीं समझा सर, वो 10 वाला सर. और डिस्क्रीट का क्या नहीं समझा सर? वो वाले क्वेश्चन में मतलब वो जो आपने 10 यूनियन 10 भी लिखा है ना, वो डिस्क्रीट वैल्यू सर, वो नहीं समझा सर. क्या इसमें क्या नहीं समझा बेटा? 10 सेटिस्फाई कर रहा है तो मैंने 10 को यहाँ लिखा सर. तो मतलब अगर न्यूमरेटर में ये जो x-6 raised to 5 है, अगर इवन पावर होता तो उसको भी लिखते सर. वो देखो ना, दिखा तो हुआ है 6 को, देखो यहाँ पर हमने सेटिस्फाई किया है वैल्यू. नहीं सर, मैं बोल रहा हूँ कि x माइनस 10 का जो पावर है वो इवन है, राइट? उसके कारण से कुछ भी नहीं किया है हमने. हमने इसलिए किया है क्योंकि वहां पर हमारे पास इधर आजू बाजू में नेगेटिव की कोई वैल्यू नहीं है, केवल x = 10 ही सेटिस्फाई कर रहा है. ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है. ओके सर. लेकिन मुझे तो नेगेटिव चाहिए था ना. हाँ सर. ठीक है. ओके नेक्स्ट, एक और क्वेश्चन दे रहा हूं थोड़ा सा. You will be able to do that, right? Do it. म्यूट करो अपने आप को प्लीज. राज,
Very good, very good. Okay. Let's start. Right. Two. Four. Like even number time है ना वो आप comfortable रहे इसलिए मैं दो बार लिख दे रहा हूँ कि you will be comfortable, you can see this कि like किस में even है किस में odd है, तो बार बार ऊपर देखने पड़ेंगे. That's the reason I'm writing, right? आप धीरे धीरे develop कर लोगे तो वो सब जरूरत नहीं पड़ेगी दो बार लिखने एक बार लिखने की. You'll be able to do that, right? Five, two times. Six, one times. Ten, two times. Any value greater than 10, positive. Positive. Negative. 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 Positive. Right. So closed and open. At two, closed. Because here equality sign is. At four, open. At five, closed. At six, closed. At 10, open. This is positive, positive, negative, negative, negative. Positive. नीचे है तो negative, ऊपर है तो positive. एक numerator में है equality sign लिया हुआ है तो closed. Denominator में है तो always open. अगर equality sign नहीं होता तो each and every one will be open, right? So हम तो पहले ही हाथ उठा लिया यार. Yes, so हम. Yes, so हम. Sir, so whenever there are two numbers or even power, we repeat the thing in the same order. Mm-hmm. We repeat the wave on the same sign of so positive negative. Haan, okay, thank you. Yes, sir, base. Yes, sir, base. Service. Yes, Dhuru. So, can you explain where it will be positive and where it will negative the wave? Again, I think I'm not getting it. Put any value beta greater than 10. This is coming as positive or negative? Yes, sir. Positive, na? Sir, positive. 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 So, and at this having the x minus 10 having the even power. So, jo bhi sign hai, if it is yes, positive, sir. So still it will be positive. At 6, this has yes, odd power, so it will change. Then again, okay, even power, so the sign will be same. Again, even power, so sign will be same. Then again, change to. Right? Even power, okay, sign. So I odd power, sign will be same. So I thought even power sign changes means sign becomes opposite. So I did it positive. Now clear, Navita? Yes, sir. Surveys. You want to ask anything, beta? Sir. हाँ. Sir, ये 5 और 6 में negative कैसे आया मतलब? 5 और 6 में क्योंकि नीचे है इसलिए negative आया. Sir, नहीं मतलब वो मतलब sir समझ नहीं आया वो. क्या नहीं समझा? पूछेगा तो ऐसा क्यों कर रहा? Sir, 5 और 6 के between मतलब negative कैसे आया? क्योंकि नीचे इसलिए नेगेटिव आया. यहाँ पॉजिटिव था मतलब राइट साइड में पॉजिटिव था. इसमें इवन पावर है तो पॉजिटिव रह गया. 6 पर इसे नीचे आना था तो 6 पर नीचे आया. 5 पर इवन पावर है तो जैसा था वैसा रह गया. 4 पर जैसा इवन पावर है तो जैसा था वैसा रह गया. 2 पर अपने आप को चेंज कर लिया. पॉजिटिव होगा ना क्योंकि वो इवन पावर है तो. इसमें इवन पावर है 6 पे. इधर से आ रहा ना बेटा. इधर से आया 10 पर इवन पावर है उधर रहा. 6 पर इवन पावर है या ऑड? सर ऑड. ऑड है तो ऑड के लिए नीचे जाना चाहिए. ऊपर था तो ऊपर से नीचे आ गया. तो फिर नीचे ही रहेगा मतलब इवन पावर है तब तो. हाँ वही रखा ना. अच्छा ग्रेटर देन 0 तो पॉजिटिव. तो ये वाली चीज आ गई पॉजिटिव. ये वाली चीज आ गई पॉजिटिव. ये बड़ा प्यारा आंसर लिखा जाएगा. माइनस इन्फिनिटी टू 2 यूनियन. एक देखो यहाँ 5 भी सेटिस्फाई कर रहा है राइट. बड़ा प्यारा सा नंबर छुपके है ये 6 टू
टेन, देखो टेन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, यूनियन टेन टू इन्फिनिटी यूनियन फाइव, इसे आप ऐसे भी लिख सकते थे, माइनस इन्फिनिटी टू टू यूनियन सिक्स टू इन्फिनिटी यूनियन फाइव डिस्क्रीट वैल्यू टेन। डिस्क्रीट वैल्यू टेन आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आपने सीधा सिक्स से इन्फिनिटी तक पूरा कर दिया, टेन को आखिरी में हटा दिया, आपने फाइव दोनों में ऐड किया ही हुआ। यस अथर्व, यस अथर्व सर, अगर यूनियन फाइव हम लोग ने माइनस इन्फिनिटी कॉमा टू के बाद डाला तो भी चलेगा ना? माइनस इन्फिनिटी कॉमा, हाँ चलेगा बेटा, कहीं भी चलेगा। हाँ ठीक है सर। ये बताओ ये कितने लोगों का सही है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन में एक था। रनक पास। सर वो रेड में क्या लिखा है आपने? कहाँ पर बेटा? टेन कर्ली ब्रैकेट टेन लास्ट में ना, ये वाला। हाँ तो उसके पीछे क्या लिखा है, वो वेवी लाइन? ये बताया था ना ऐसे, अभी बताया था ना थोड़ी देर पहले, ये नगेशन बोलते हैं इसे, नगेशन, नगेशन। हाँ ये ऐसे लिखा जाता है, नगेशन इसको बोलते हैं। नगेशन मतलब माइनस जैसे होता है ना, उस नंबर को हटाना है तो इसलिए वो लिखते हैं हम लोग। ठीक है, थैंक यू सर। ओके, एक लास्ट क्वेश्चन कर रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम अधिक हो गया बट चलेगा, क्या करोगे, कहाँ जाओगे कोरोना में। एक लास्ट क्वेश्चन कर रहा हूँ, एवरीवन रेडी ना? ये अच्छा से यार सब लोग सही करो प्लीज यार, अच्छा लगता है फिर, नहीं तो मेरे को भी ना रात में नींद नहीं आती, बड़ा खराब लगता है यार, एक गड़बड़ हो गया क्वेश्चन आज कंसेप्ट में, राइट? तो एवरीवन रेडी ना, स्टार्ट कर रहा हूँ, राइट? Raj, want to ask anything? No, sir. Sir, 10 to included है ना sir? 10? 10 included है ना answer में? 10 included नहीं है बेटा. 10 तो नीचे था ना, denominator में था ना? Sir, greater than, अच्छा, 10 नीचे था, हाँ हाँ sir. वो रहता है, कुछ दिन का है ये बेटा. Do it.
एवरीवन डन ना? मैं कर रहा हूं पॉजिटिव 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 राइट। बहुत तरीके से आप आंसर लिख सकते हो, बहुत सारे डिफरेंट वेज हो सकते हैं राइट। फर्स्ट माइनस इंफिनिटी टू वन यूनियन टू टू थ्री यूनियन थ्री टू सिक्स यूनियन सिक्स टू इंफिनिटी राइट। माइनस इंफिनिटी टू वन यूनियन टू टू इंफिनिटी डिस्क्रीट वैल्यूज जो हटाने हैं मेरे को थ्री एंड सिक्स राइट। माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी नगेशन वन टू टू, वन टू को छोड़कर एज वेल एज यूनियन थ्री एंड सिक्स पूरी वैल्यूज आ गई राइट। माइनस इंफिनिटी मतलब ऑल द वे आंसर्स यू हैव टू जस्ट सी दैट आंसर कितने अलग अलग तरीके से हो सकते थे राइट। टू टू थ्री यूनियन थ्री टू सिक्स यूनियन सिक्स टू टेन यूनियन टेन टू इंफिनिटी, ये सब आंसर्स एक ही चीज को बोल रहे हैं, स्टाइल डिफरेंट डिफरेंट है राइट। अब आप लोग इसमें से कुछ और अगर लिखे हो या समथिंग देन प्लीज Yes, very good, Archa. Persist, very good. Itasri, very good. हाँ थोड़े बहुत तो गलत होंगे, उसी को तो ठीक करना है धीरे धीरे। अथर्व कुछ पूछना चाह रहे हो प्लीज आस्क बेटा।